السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، آپ سارے ننھے منہے بچوں کا استقبال ہے اور بڑوں کا بھی ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام میں. کلرز آف اسلام. اور میرے ساتھ ہے ہنا، سارا، سمرا، اور ہم سب بات کر رہے ہیں اسلام کی تعلیمات بچوں کے پرسپیکٹو سے، بچوں کے پوائنٹ آف ویو سے. سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلا سیکشن وہ ہے اللہ تعالیٰ کے احسان، فیورز آف اللہ، اللہ تعالیٰ کے احسان. اور آج ہم بات کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے ایسے احسان کے بارے میں جس کی وجہ سے آپ کیا بولنا چاہتے ہو وہ بول سکتے ہو. ایک ایسا احسان جس کی وجہ سے آپ کی دل کی بات باہر نکلتی ہے. اور وہ احسان کون سا ہے، کون بتائے گا؟ منہ سے کیا ہونے والا ہے؟ صرف منہ سے کیا ہونے والا ہے؟ بولے گا نہیں، زبان. Yes, that's more close. Very good, ماشاءاللہ. زبان. اور زبان اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت ہے، ہے کہ نہیں؟ ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ زبان سے بہت سارے اچھے اچھے کام ہو سکتے ہیں. زبان سے بہت سارے نیک کام ہو سکتے ہیں، بہت سارے اچھے اچھے کام ہو سکتے ہیں. مثال دو. ماشاء اللہ، قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں. اور نماز زبان سے. سوچو. ہاں ہاں ہاں، ویری گڈ. زبان کا استعمال بھی ہے الحمدللہ. اور ایکچولی پتا ہے نا آپ کو، پتا بتا دوں، پتا ہے آپ کو، ذکر کے آداب میں سے ہے کہ زبان ہلنی چاہیے تو نماز، بالکل صحیح. ہاں، لیکن اگر کسی کی زبان میں نہیں استطاعت تو اس کے لیے دوسرا راستہ ہے، باقی ادوائز زبان ہلنی چاہیے. اور بتائیے، حدیثیں پڑھ سکتے ہیں، بالکل صحیح. کسی کو بتا سکتے ہیں، دعائیں، بالکل صحیح، دعائیں پڑھ سکتے ہیں. اور اچھی باتیں. اس لیے تو کتنی اچھی بات بولے آپ نے، اس لیے آپ کو ڈبل ملے گا. اچھی باتیں بول سکتے ہیں ہم لوگ. ہاں، اچھی چکھ سکتے ہیں، یہ بھی تو امپورٹنٹ چیز ہے بھائی، وہ کیسے بھول جاؤں گے آپ لوگ. کچھ ٹیسٹ کر سکتے ہیں ہم لوگ اس کے لیے، اریزر. اور بتاؤ، زبان کے اچھے اچھے استعمال بتاؤ. چلو، اچھے استعمال بتاؤ. آپ نے قرآن بتایا، زبان سے ہم لوگ کسی کو بھی کوئی بھی اچھی چیز بتا سکتے ہیں. اچھی چیز بتا سکتے ہیں، آپ نے بتایا تھا نا یہ بات، اچھی چیز بتا سکتے ہیں. یس. اور بتاؤ، اور کیا کر سکتے ہیں زبان سے؟ اور کیا کر سکتے ہیں؟ اچھا یہ بتاؤ، لوگ تو بولتے ہیں، بولنے سے کیا ہوتا ہے؟ بولتے ہیں، بولنے سے کچھ ہوتا ہے؟ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ کون بولتا ہے ہوتا ہے؟ ہوتا ہے، ہوتا ہے. اور دو لوگ بول رہے نہیں ہوتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا ہے؟ کوئی بھی زبان سے بولنے سے بولتے کیا ہوتا ہے؟ میں نے تو صرف بولا. سنے آپ نے بولتے ہوئے، بولتے میں نے تو صرف بولا. بولنے سے کیا ہوتا ہے؟ بولنے سے ہوتا ہے ماشاء اللہ. تم بول رہے ہوتا ہے، تم بول رہے نہیں ہوتا ہے. چلو دونوں بات کرو، دونوں بات کرو، میں سن رہا ہوں. کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے بتاؤ، کیا ہوتا ہے بتاؤ. کیا ہوتا ہے بولنے سے؟ کیا ہوتا ہے بولنے سے؟ ہوتا ہے کسی کو بھی کوئی بھی اچھی چیز بولتے زبان سے، ہاں ہاں، اس کو وہ معلوم پڑتا ہے. ہاں ہاں، تو بولنے سے کچھ ہوتا ہے اور بولنے سے کیا نہیں ہوتا ہے؟ اچھی چیز معلوم پڑتا ہے. جیسے کہ ہم لوگ کچھ بھی ایسا پاگل واگل ویسا کچھ بولتے، ویسا وہ نہیں ہوتا ہے. اچھا، پاگل بولے تو وہ پاگل ہو نہیں گیا بولنے سے. ہاں، لیکن میں آپ کو ایک حدیث سناؤں گا، سنو. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان العبد، ایک بندہ، لا يتکلم بالکلمہ، وہ ایک بات بولتا ہے. بندہ ایک بات بولتا ہے. من رضوان اللہ، اللہ کو خوش کرنے والی، اللہ کو خوش کرنے والی ایک بات بولتا ہے. لا یلقی لہا بالن، اسے احساس بھی نہیں ہوتا. یرفع اللہ بہا درجات، وہ ایک بات کی وجہ سے اللہ تعالی اسے درجات دے دے گا، بلندیاں دے دے گا. ایک بات کی وجہ سے وہ نیچے سے آ گیا اوپر. یرفع اللہ بہا درجات، درجات مل جائیں گے، بلندیاں مل جائے گی. ہاں، کتنی باتیں بولا اس نے؟ ایک. اور بندہ ایک بات بولتا ہے، من سخط اللہ، اللہ کو ناراض کرنے والی، لا یلقی لہا بالن، اسے احساس بھی نہیں ہوتا، وہ ایک بات کی وجہ سے اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ہاں، کتنی باتیں بولا اس نے؟ ایک بات.
तो इससे पता चलता है एक बात से भी कितना कुछ होता है। और लोग बोलते हैं बोलने से क्या होता है, बोलने से बहुत कुछ होता है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है तबरानी में सही सनद से, अक्सरु खताया इब्न आदम फी लिसानी, अक्सर खताएं, अक्सर गलत काम, अक्सर गुनाह आदम की औलाद की उसकी जुबान की वजह से होती है। उसकी जुबान, जुबान की वजह से कितने गुनाह होते हैं? थोड़े नहीं, बहुत ज्यादा। कितने ज्यादा? बहुत ज्यादा, जितने कितने ज्यादा जितने गिनने सकते नहीं, गुनाह गिन सकते हैं। हाँ, गुनाह की लिमिट है, नेकियों की भी लिमिट है, तराजू में आएंगे ना लिमिट। हाँ, लेकिन लिमिट के अंदर अक्सर, अक्सर का मतलब कौन बताएगा? अक्सर का मतलब क्या है? अक्सर मतलब अक्सरु खताया इब्न आदम, अक्सर खताएं आदम की औलाद की। अक्सर का मतलब क्या? अक्सर मतलब कभी कभी। मेजॉरिटी, अक्सर यानी मेजॉरिटी। मेजॉरिटी का मतलब? मेजॉरिटी कौन बताएगा? देखो इसमें ज्यादा क्या है, ये डब्बे में ज्यादा क्या दिख रहा है? ज्यादा दिख रहा है पेंसिल ना, लेकिन आधे से ज्यादा पेंसिल है, आधे से ज्यादा हो गया ना, उसको अक्सर बोलते हैं। हाँ? ओके, तो अक्सर खताएं, ज्यादा खताएं, मेजॉरिटी गुनाह आदम की औलाद की किस वजह से होते हैं? किस वजह से होते हैं? जुबान की वजह से होते हैं। लोग बोलते हैं मैंने तो सिर्फ बोला, लेकिन बोलने से क्या होते हैं? अक्सर खताएं होती है। एक बात बोल दी है, वो एक बात की वजह से दर्जात भी मिल सकते हैं और गुनाह, कितना गुनाह कि जहन्नम की आग में आदमी जा सकता है वो एक बात की वजह से। तो बच्चों जुबान का ख्याल रखेंगे आप लोग, ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह। अच्छा ये बताओ जुबान से गलत काम भी होते हैं? हाँ। क्या गलत काम हो सकते हैं? गाली बकते हैं। गालियां, गाली देना क्या है मालूम है? गुनाह है। आपको पता है कोई गाली देता है ना तो उसके गुनाह के अंदर ऐड होते हैं, अरे गुनाह गुनाह गुनाह। और बताओ झूठ बोलना, और बताओ गंदी बातें करना, और बताओ जुबान से क्या गलत गलत होते हैं चीजें? और किसी को भी चुराना, चुराना उसका मजाक उड़ाना, किसी का दिल दुखाना, अच्छा काम है? अच्छा बहुत गलत बात है। और बताओ किसी का नाम चुराना, किसी का नाम खराब करना, हाँ किसी को बुरा नाम देना, हाँ किसी की गीबत करना, किसी की चुगली करना, ये सब क्या है? और दुआ का मजाक उड़ाना। हाँ इस्लाम दीन की बात का मजाक उड़ाना तो बहुत बड़ा गुनाह है। कुफ्र ये भी जुबान से होता है, हाँ शिर्क भी जुबान से होता है। तो ये सब क्या है? ये बहुत बड़े गुनाह है। अब मैं चाहता हूं आप सब बच्चों को कुछ ऐसा बताऊं जिससे आपको ये बात समझ में आ जाए कि अल्लाह की दीवी नेमत है। अल्लाह की दीवी नेमत का ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह। नेमत का अच्छा इस्तेमाल भी हो सकता है और गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अल्लाह की दीवी जुबान से अल्लाह की नाफरमानी करेंगे? अल्लाह की दीवी जुबान से अल्लाह की नाफरमानी करेंगे? अगर नाफरमानी करना है तो खुद बनाओ ना एक जुबान। अल्लाह की दीवी जुबान है ना, उससे अच्छे काम करना चाहिए बुरा करना चाहिए? बताओ बताओ बताओ। ओके अभी देखो एक एक्सरसाइज करेंगे, एक एक्सरसाइज जिससे कि हम लोगों को ये बात समझ में आए। चलो मैं स्टार्ट कर रहा हूं राइट से। हना तुम्हें तीन बातें बोलनी है लेकिन जुबान से नहीं बोलना है। तीन बातें बोलनी है लेकिन जुबान से नहीं बोलना है। ओके एक मिनट, नहीं नहीं तीन बातें बोलनी है लेकिन जुबान से नहीं बोलना है, मैं बोलूंगा जो बात। हाँ ओके, पहली बात ये बोलो कि मुझे ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है लेकिन जुबान से नहीं बोलना। एक मिनट, तुम्हारी भी टर्न आने वाली है। बोलो ना, कैसे बोल देना? जुबान के बगैर बोलो, सोचो जुबान नहीं है अगर तो कैसे बोलेंगे? बोलो मुझे ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। बोलो ना। सारा कितना गिव अप करना है? पास करना है? पास हाँ, पास दे पास, चलो पास हो गया तुम्हारे पास। क्या बोले थे? मुझे ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। लगता है अच्छा कि नहीं लगता है? पर अच्छा, अच्छा लगता है तो बोलो लेकिन जुबान से नहीं बोलो। मुझे ये प्रोग्राम अच्छा लगता है। नहीं जुबान है वो। अभी लाके कुछ बांधना पड़ेगा लगता है मुंह पे। ओके बोलो नहीं तो पास। अच्छा जो सही बोलेंगे उनको बॉल मिलने वाला है। यस सिटी बजा सकते हैं। नहीं कुछ भी नहीं, जुबान के बगैर कुछ भी। समझो जुबान नहीं है जो कि बहुत से लोगों की जुबान नहीं है ना, अल्लाह की दीवी जुबान है ना, अल्लाह की दीवी जुबान से अच्छे काम कर सकते हैं ना। अब हम लोग देख रहे हैं कि इसकी कीमत क्या है, वैल्यू क्या है। तो बोलो बिना जुबान के बोलो। पास करना है? नहीं। ये बॉल भी पास हो जाएगा। अच्छा बॉल के साथ एक बलून बताओ।
देखो अभी कुछ आवाज आएगी मैं कर रही हूं। नहीं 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 भाई टर्न नहीं आई अभी, यहाँ टर्न है। हाँ बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ, टाइम खत्म हो रहा है। जुबान से बगैर बोलो, हाथों से बोलो, आंखों से बोलो। हाँ एक्टिंग कर सकते हैं। पास लेकिन ट्राई किए तो बलून तो मिलेगा, बल्कि एक चॉकलेट भी साथ में मिलेगी। वेरी गुड, ट्राई तो किए एटलीस्ट। यस माय टर्न, बोलो लेकिन बोले बगैर बोलो। मुझे ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। अच्छा मुझे तो बहुत अच्छा लगता है सच में। बॉल अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे बोलोगे? कुछ और बोलोगे? नाक से नहीं बोलोगे? नाक से कैसे बोलेंगे बोलो बोलो। ऐसे करेंगे तो सब लोग डर के भाग जाएंगे प्रोग्राम से। बोलो नहीं तो नहीं चलने वाला, ये आइडिया फेल है, कुछ नहीं मिलेगा आपको, ये फेल आइडिया। अब आप लोग देख रहे हैं कि जुबान कितनी बड़ी नेमत है। हाँ अच्छा चलो अभी और एक करेंगे, आप पूछो, अभी पूछो, आप लोग पूछो, यहाँ पर आप लोग यहाँ पे पूछोगे, बोलने बोलो बिना बोले। हाँ जल्दी बोलो फास्ट। क्या पूछे इन्होंने? ये क्या है? बोलो बोलो बोलो। मैंने बोला कि ना तेरे को क्या पसंद है? ओके तो देख रहे हैं कितनी डिफिकल्टी होती है, एक लाइन बोलने में डिफिकल्टी होती है, पूरी जिंदगी कैसे निकाल सकता है कोई इंसान। तो अल्लाह की दी हुई नेमत है कि नहीं है? हाँ ये अल्लाह की दी हुई बहुत बड़ी नेमत है। बहुत सारे लोग हैं जीते हैं जीते हैं जीते हैं जमीन पर, सुबह उठते हैं खाते पीते हैं सो जाते हैं रात में, होते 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 दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन वो लोग ये सोचते ही नहीं है कि अल्लाह ताला के कितने सारे एहसान है। अल्लाह ताला के एहसानों को जानना चाहिए, मानना चाहिए, पहचानना चाहिए, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए और वही एक इंसान सक्सेसफुल इंसान है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरे सेक्शन की तरफ और वो है ईमान। आज हम ईमान के ताल्लुक से एक बात देखेंगे, लेकिन बताने से पहले आपसे एक सवाल पूछूंगा। आपका बॉल बताओ बताओ, ये बॉल कौन से कलर का है? ग्रीन। ये बॉल का शेप क्या है? सर्कल। सर्कल सर्कल है। हाँ सर्कल किसे बोलते हैं मालूम है? ऐसे कहते सर्कल होता है। ये क्या है? सर्कल। जब ये थ्री डिमेंशनल होता है ना तो इसे स्फेरिकल बोलते हैं, है ना? ओके ओके। ये पेंसिल, ये कौन से कलर की है? पिंक। पिंक फिर से देखो, ये फ्लोरेसेंट रेड टाइप का दिख रहा है मुझे, ऑरेंज जैसा दिख रहा है ना, पिंक नहीं दिख रहा है। कितने ना इन कलर्स में प्रॉब्लम होते हैं ना, ये पिंक के ऊपर से। हाँ ओके, इसका शेप क्या है? ये स्ट्रेट है। हाँ ओके, अब बताओ ये टेबल कौन से कलर का है? रेड। ये बताओ आपको पता कैसे चला रेड कलर का है? क्योंकि इस पे पेंट मारा हुआ है। तो आपको दिख रहा है ना? हाँ। देख के बोल सकते हो। इनकी चेयर कौन से कलर की? रेड। और आपकी चेयर? पिंक। पिंक। देखो आपने जो चीज देखे आप बता सकते हो कि ऐसा ऐसा है। अल्लाह ताला को आपने देखा है? नहीं। देखा है? नहीं देखा है ना। तो जब हमने देखा नहीं है तो हम ये बता नहीं सकते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे हैं ऐसे हैं। हमें कैसे पता चलेगा? अल्लाह ताला अपने नबियों के जरिए वही के जरिए जो बात बताते हैं तो वही बात पता चलेगी। इसी वजह से हम अल्लाह ताला के बारे में खुद की मर्जी से कुछ बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते हैं। अच्छा अब देखो ये दो पेंसिल है, दोनों की सेम हाइट है कि कम ज्यादा है? बोलो बोलो बोलो। सेम है। यस सेम हाइट है। देखो कलर अलग है। आप देखो ये दोनों सेम कलर है, दिख रहा है? हाँ सेम है क्या अलग है? सेम है। बराबर है, ये बोल सकते हैं इक्वल है?
इक्वल इक्वल ओके अब बताओ अल्लाह का कोई इक्वल है नहीं अल्लाह का कोई इक्वल नहीं है वलम यकुल लहू कुफुवन अहद अल्लाह ताला का कोई कुफु बराबर नहीं है अल्लाह ताला का कोई बराबर नहीं है अल्लाह ताला एक है अल्लाह ताला के बराबर कोई नहीं है अब बराबर तो कोई है ही नहीं अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं है जैसे मिसाल दे रहा हूं ये दोनों सेम है नहीं कोई चीज में सेम है जैसे कि हाइट सेम है कलर सेम है कलर सिमिलर हो गए दो मतलब कि हाइट सेम है एक चीज में सेम है दूसरी चीज में सेम नहीं है अल्लाह ताला के बराबर तो कोई है ही नहीं अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं है अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया लैसा कमिथलिही शई अल्लाह के बमिसल अल्लाह के जैसा कोई भी नहीं अल्लाह के बराबर तो कोई है ही नहीं अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं है अल्लाह ताला के जैसा कोई नहीं है अच्छा आपको पता है सबसे स्ट्रांगेस्ट कौन है अल्लाह ताला अल्लाह से स्ट्रांग कोई है नहीं अल्लाह ताला किसी को अपने जैसा बनाते भी नहीं है अल्लाह ताला के जैसा कोई नहीं है सब इंसान कैसे हम लोग इंसान है हम लोग मखलूक है एक मिसाल दे रहा हूं मिसाल के लिए हम तुम्हें पकड़ रहे हैं आप तीनों की तीनों एक साथ में बात करो इसके साथ एक साथ में बोलना कुछ हाँ ओके तीनों मैं थ्री बोलूंगा वैसे ही आप लोगों को एक सेंटेंस बोलना है एक सेंटेंस रेडी रखो एक ही सेंटेंस बोलना है एक सेंटेंस दिमाग में रेडी है हाँ। रेडी है रेडी है कब बोलना है जब मैं वन टू थ्री बोलूंगा वैसे बोलूंगे हाँ कितनी बातें बोलोगे एक बात हाँ ओके तुम गौर से सुनो हाँ सबकी बातें सुनो वन टू थ्री तुम्हारा नाम क्या है साथ में नहीं बोले मैं थ्री बोलूंगा तब बोलना अभी दूसरी बात बोलो सब एक बोलेंगे तब साथ में एक मैं थ्री बोलूंगा तभी साथ में बोलना सब लोग हाँ वन टू थ्री तुम्हारा नाम क्या है स्टॉप मेरी क्या बोले इन्होंने क्या बोला जल्दी बोलो अच्छा इन्होंने क्या बोले मेरी एज क्या है ये पूछे थे तुमने इन्होंने क्या बोले नहीं मालूम तो तीन में से एक ही सुने क्योंकि उसके ऊपर ध्यान था बाकी दो पे ध्यान नहीं था बराबर सुन ही नहीं सके अच्छा सोचो तीन की जगह चार हो तो इजी हो गया डिफिकल्ट हो गया डिफिकल्ट और चार की जगह चालीस हो तो डिफिकल्ट के इम्पॉसिबल इम्पॉसिबल चालीस की जगह 400 हो तो इम्पॉसिबल 4000 हो तो इम्पॉसिबल 400000 हो तो Impossible. 4 करोड़ लोग एक साथ में बात कर ओके अच्छा सुनो हम लोगों को कितनी आवाज सुनाई दे रही है बोलो सुनो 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 क्या सुनाई दे रहा है दूर दूर तक की आवाज सुनाई दे रही है नहीं सुनाई दे रही है हमारे कानों की क्या लिमिट है मालूम है दीवार बंद है ना तो हमें सुनाई नहीं दे रहा बाहर का बाहर दूर अगर है ना मालूम है कहीं पे मशीन चल रही कहीं पे ट्रेन जा रही कहीं पे एरोप्लेन हो रहा है जूम हाँ कहीं पे गाड़ी जा रही है सब आवाज आ रही है नहीं आ रही अगर किसी के साथ ऐसा हो जाए कि उसको सब दुनिया भर की आवाज सुनाई देने लगे दुनिया भर की करीब की दूर की इंसान की जानवर की परिंदे की मशीन की जिन की सब आवाज सुनाई देने लगे सब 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 आवाज सुनाई देने लगे तो उसका क्या हो जाएगा वो पागल हो जाएगा पागल हो जाएगा कान फट जाएंगे पागल हो जाएगा बिल्कुल सही दोनों सही जवाब और बताओ हमारे कान जो है ना लिमिट है हमारे कान की हम लोग सुन नहीं सकते हम लोगों को सब कुछ सुनने नहीं आता अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है कि नहीं है अच्छा है आपको सब कुछ सुनना है एक टाइम पे सब हाँ सब कुछ सुनना है नहीं सुनना है लेकिन अल्लाह ताला कौन है पता है सब कुछ सुनते हैं अल्लाह ताला अस्समी सब कुछ सुनने वाले तो अल्लाह के बराबर कोई है अल्लाह के जैसा भी कोई है कोई है नहीं है अल्लाह ताला अपनी कोई खूबी किसी को देते भी नहीं है लैसा कमिस्लिही शई अल्लाह के बमिसल कोई नहीं है याद रखिए हाँ। अगर ये बात आपको समझ में आ गई तो आप इसमें अल्लाह खालिक और मखलूक में मिक्स नहीं करोगे खालिक अलग है मखलूक अलग है क्रिएटर अलग है क्रिएशन अलग है रचनाकार अलग है रचना की हुई चीज अलग है समझ रहे हैं आप हाँ अल्लाह ताला कौन है जिसने हम सबको बनाया वो किसी पे डिपेंड है नहीं आपने खाना खाया था दोपहर में खाना खाए थे तुमने खाना खाए थे अगर खाना नहीं मिलता तो हम लोग तो ताकत इतनी होती नहीं हम लोग अच्छा अगर मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट खाते हाँ ब्रेकफास्ट भी नहीं मिलता तो हम लोग कमजोर हो जाते ओके और अगर कल रात को डिनर खाते हाँ और डिनर भी नहीं मिलता तो
मर जाती और 10 दिन तक खाना नहीं देते तो मर जाती है। क्यों? तो फिर अल्लाह ताला कौन है? अल्लाह ताला तो खिलाने वाले हैं, अल्लाह को खाने की कोई जरूरत नहीं है। और आप सब सोए थे कल रात को? हाँ। और अगर नींद नहीं मिले 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन 6 दिन 7 दिन 8 दिन 9 दिन 10 दिन क्या हाल हो जाएगा? डार्क सर्कल तो आ ही जाएंगे, लेकिन फिर हाल क्या हो जाएगा अगर सोए नहीं तो? हम लोग नहीं जी सकते, हम लोगों को नींद की जरूरत है। हाँ, अगर ज्यादा देर में आपको प्रोग्राम में बैठा दूं तो आप लोग यहाँ पे ही सो जाओगे, है ना? ओके, तो हम लोग देखते हैं अल्लाह ताला वो है जिसे सोने की जरूरत नहीं। अल्लाह ताखुज़ुहु सिनतौ वला नौम, उसे ना नींद ना ऊंग। ऊंग क्या होती है? ऊंग ऊंग मतलब ऊंग ना कैसे करते हैं? हाँ, ऐसे नींद ना। हाँ, ओके, वेरी गुड, बिल्कुल सही डेमोंस्ट्रेशन। हाँ, तो ऊंग अल्लाह ताला को ना नींद ना ऊंग काबू में करती है। अल्लाह ताला को कोई चीज नहीं, ना नींद की जरूरत है ना थोड़ी ऊंग आती, नहीं नहीं नहीं, अल्लाह ताला को कोई चीज नहीं। आप लोग समझ रहे हैं? हाँ, अल्लाह के जैसा कोई नहीं, कोई नहीं। तो ये बातें आप अगर याद रखेंगे तो आप मिक्स नहीं करोगे। क्या चीज में मिक्स नहीं करोगे? हाँ, क्रिएटर और क्रिएशन। वेरी गुड, क्रिएटर एंड क्रिएशन में मिक्स नहीं करोगे, क्योंकि अगर मिक्स करे तो क्या होगा मालूम है? कौन बताएगा? अगर क्रिएटर और क्रिएशन में मिक्स करे तो क्या होगा? क्या गड़बड़ हो जाएगी? हाँ, क्या गड़बड़ हो जाएगी मालूम है? क्या होगी गड़बड़? लोग इबादत है ना, इबादत अल्लाह ताला की करनी चाहिए ना। हाँ। अल्लाह के अलावा औरों की इबादत करने लगते हैं जब ये मिक्स कर देते हैं। मिक्स कर देंगे ना तो जो अल्लाह का हक है वो दूसरों को दे देते हैं। हाँ, तो ये मिक्सअप आप इंशाल्लाह नहीं करना है। अब तक हमने दो बातें सीखी। पहली बात क्या सीखी? अल्लाह के एहसान। एहसानों में कौन से एहसान के बारे में बात की आज? मुंह के जबान, जबान की बात की हमने। और जुबान के अच्छे इस्तेमाल बुरे इस्तेमाल दोनों मुमकिन है। हाँ? अच्छी चीजें भी हो सकती है, बुरी चीज भी हो सकती है। जुबान क्या है? अल्लाह की दी हुई नेमत है। और जुबान के बगैर बात कर सकते हैं? और बात करने गए तो बहुत मुश्किल हुई है ना, बहुत ज्यादा डिफिकल्टी। हाँ, और दूसरी चीज हमने देखा अल्लाह ताला के बराबर भी कोई नहीं है, अल्लाह के जैसा भी कोई नहीं। देखो ये है दीन का इल्म, इल्म हासिल करते रहना है, करते रहना है। जब सीखते हैं तो क्या होता है मालूम है? मालूम पड़ता है, गलती से बचते हैं। जब सीखते हैं ना तो अमल का जज्बा आता है। जब सीखते हैं तो क्या होता है? गलतियों से सीखते हैं, गलतियों से बचते हैं। हाँ, गलत रास्ता पता चले और हम लोग सब सही रास्ते पर चल सकते हैं, गलत चीज से बच सकते हैं। देखिए प्यारे प्यारे बच्चों, हम सब ये प्रोग्राम में मिलकर सीखने की एक छोटी सी कोशिश कर रहे हैं। ये कोशिश में आप भी इसका हिस्सा है, आपको भी इसमें शरीक रहना है, आपको भी इसमें से सीखना है और जिंदगी में आगे अच्छी चीजें लेकर आगे बढ़ना है इंशाल्लाह। तो देखते रहिए हमारा प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले एपिसोड में और आगे की बातें लेकर। और देखते रहिए, दूसरों को भी बताइए, अच्छी चीजें सीखकर दूसरों को बताना चाहिए ताकि वो चीज का हमें अजर और सवाब मिलता है। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सबको सही चीज को सीखकर उस पर कायम रहने की तौफीक दे। आमीन। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।